अगर आपको खांसी है काफ़ी दिन से और वो ठीक नहीं हो रही है, आपने कई सारी दवाइयाँ खा ली हैं, लेकिन एक बार ये एक छोटी सी टिप एक ज़रूर यूज़ कीजिए। इंशाल्लाह आपकी खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी। मेरा खुद का आजमाया हुआ है, काफ़ी लोगों को मैंने बताया है। तो आप भी ज़रूर फॉलो कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। आपको करना ये है कि काली इलायची जो होती है, बड़ी इलायची जिसे कहते हैं, वो आपको गैस पर भून लेनी है छिलके समेत। आप एक साथ कई इलायची भी भून सकते हैं। फिर आप उसका जो छिलका है वो उतार दीजिए, जल जाएगा वो। उसके दाने आप खाइए, थोड़ी थोड़ी देर में आप उसके दाने खाइए। इंशाल्लाह कुछ ही दिन में आपकी खांसी ठीक हो जाएगी।